जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी हम लोग ये डॉक्टर साहब के पास आए थे, हमें पता चला गुजरावाला से। तो मेरे बड़े भाई हैं अफ़ज़ाल, मोहम्मद अफ़ज़ाल साहब, इनकी कमर में दर्द था। बड़ी दवाइयाँ ली हैं, बड़े बड़े चेकअप कराए हैं, तो यहाँ से कहीं से भी फ़र्क नहीं पड़ा। हमें पता चला था तो यहाँ से हमने इधर आए हैं पिंडी इस्लामाबाद में। तो डॉक्टर आमिर शिजात साहब के पास, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा उन्होंने इनका चेकअप किया है। कोई दवाई नहीं है, कोई टीका नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस हाथों से ही करते हैं। तो माशाल्लाह अभी हमारे भाई ठीक हैं, तो बहुत अब अच्छा फ़ील कर रहे हैं। तो अभी माशाल्लाह बहुत लोगों के लिए भी ये, मैं तो यही कहता हूँ कि यहाँ पे आएँ, अपना इलाज करवाएं यहाँ से। तो बड़े बड़े डॉक्टरों से बचें, ऑपरेशन ना करवाएं, अपने हाथ से काम करवाएं, इंशाल्लाह आप ठीक हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम।